हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक रहेंगे। दोस्तों, कल हमने इस मशीन पर एक वीडियो बनाई थी, रॉड को कैसे बेंड किया जाता है। आज हम लोग स्क्वायर पाइप को कैसे बेंड करते हैं वो दिखाते हैं। कल दोस्तों एक वीडियो हमने डाली थी, उसमें बहुत सारे लोगों का प्यार मिला, धन्यवाद। और एक भाई साहब ने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है, उनका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। और दोस्तों, इसी तरीके के वीडियो बनाने के लिए आप लोगों का प्यार हमें चाहिए। हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने का कोई पैसा नहीं लगता है, सब्सक्राइब ज़रूर करना, एक बटन दबा दीजिए। और इसी तरीके का वीडियो बनाने के लिए आप लोगों का प्यार हमें बना रखिए। और धन्यवाद, थैंक यू।